हेलो दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल मेरी क्लास में। तो दोस्तों, आज हम जलीय जीव स्नेल, जिसे कॉमनली हम घोंघा के नाम से जानते हैं, उसके बारे में, उसका बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन, विशेषताएं और वो खाने के रूप में भी बहुत अच्छा सिद्ध होता है, सेहतमंद सिद्ध होता है। तो इन महत्वपूर्ण बातों को ऑडियो विजुअल तरीके से सुनेंगे और देखेंगे भी। तो स्टार्ट करते हैं। स्नेल ये जीव किंगडम एनिमेलिया, फाइलम मोलस्का, क्लास गैस्ट्रोपोडा से बिलोंग करता है। स्नेल एग देता है, एग से बच्चे बनते हैं। सबसे धीमी गति से चलने वाले दुनिया के जीवों में से एक माना जाता है। ये रात में मोर एक्टिव होता है और बरसात के दिनों में ये प्रायः देखने को मिल जाता है पेड़ पर, जमीन पर, पानी में, घास के मैदान में आदि जगह आप इसे आसानी से देख पाते हैं। इसका शरीर मुलायम जबकि इसका बाह्य आवरण कठोर होता है।